एवरीबॉडी, आज हम लोग कुछ एडवांस वर्ड सीखेंगे जो हमारे स्पीकिंग को बहुत इफेक्टिव बनाएगा। सो लेट्स सी। बहुत चालाक, स्मार्ट कुकीज, बकवास, क्लैपट्रैप, उछल कूद, हिप हॉप, टोना टोटका, होकस पोकस, बेईमान, बैड एग, गोल मटोल, रोली पोली। बहुत सुंदर, आई कैंडी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें।